يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين محترم علماء کرام میرے اپنے بزرگوں نوجوان بھائیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام یہ محض اللہ کا فضل و کرم ہے کہ آج آپ کی اس بستی میں آپ کے اس شہر میں اللہ تعالیٰ نے مجھ کو اور آپ کو اس کے اس گھر میں اکٹھا ہو کر دین کی کچھ ایسی باتیں جن سے ہماری دینی سمجھ نکھر کر آئے سنور کر آئے جن سے دین کی کچھ باتیں ہمارے ذہن و دماغ میں اور زیادہ واضح ہوں اور اگر پہلے سے واضح نہ ہوں تو اب واضح ہو جائیں اور جن کی روشنی میں ہم اور آپ اپنے ایمان کی اپنے عقیدے کی اصلاح کر سکیں ایسی کچھ باتیں سننے سنانے کا اللہ تعالیٰ نے موقع عطا فرمایا ہے۔ حاضرین گرامی مجھے جو عنوان دیا گیا ہے وہ عنوان ایک سوال کی شکل میں اور وہ سوال یہ ہے کہ کیا دعا عبادت ہے، کیا دعا عبادت ہے، یہ ایک سوال ہے۔ قبل اس کے کہ میں اس سوال کے جواب کی طرف آؤں یہ بات سب سے پہلے میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو اپنی عبادت ہی کے لیے پیدا کیا ہے۔ ہماری زندگی کا مقصد اللہ تعالیٰ کی عبادت اور بندگی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ کہ میں نے جن اور انس کو پیدا ہی اس لیے کیا کہ وہ میری عبادت کریں، لِيَعْبُدُونِ یعنی اللہ تعالیٰ ہی کی عبادت کریں۔ یہ ہماری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اللہ کی عبادت۔ اب جو چیز اللہ تعالیٰ کی عبادت ہماری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اس مقصد کو آپ یہ سمجھیں کہ مسلمان کی حیثیت سے ہم سب جانتے ہیں کہ ہم کلمہ پڑھتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے، معبود نہیں یعنی عبادت کا مستحق نہیں۔ اللہ نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا اور ہمارے دین و ایمان کی پہلی بنیاد یہ ہے کہ یہ عبادت صرف اللہ کا حق ہے، یہ عبادت صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق ہے۔ اسی سے ہمارے دین و ایمان کی ابتدا اور آغاز ہوتا ہے۔ اللہ کی جو بات ہے کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ، ایک مسلمان کو اس کی گواہی دینی ہے، یہ جو حکم اللہ کا ہے، یہ جو اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو حکم دیا، اس کا سیدھا مفہوم یہ ہے کہ عبادت میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور یہ عبادت صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہونی چاہیے۔ اب اس عبادت کے معنی اور مفہوم میں، اس عبادت کے مطلب میں جو جو باتیں داخل ہوں گی ظاہر بات ہے وہ صرف اللہ تعالیٰ کے لیے خاص ہونی چاہیے۔ جو بھی بات عبادت کہلائے گی، جو بھی بات عبادت میں داخل ہوگی، جو بھی بات عبادت کا ایک جز ایک حصہ سمجھ میں آئے گی، وہ بات اللہ ہی کے لیے خاص ہونی چاہیے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ دو باتیں ہم پہلے سے مانتے ہیں، ہمارے اور آپ کے سارے مسلمانوں کے ایمان اور عقیدے کا حصہ ہے کہ اللہ نے اللہ ہی کی عبادت کے لیے ہمیں پیدا کیا ہے اور یہ عبادت صرف اللہ کا حق ہے، غیر اللہ چاہے وہ کوئی بھی ہو۔ یہ بات یاد رکھیں، عام طور پر لوگ کنفیوز کہاں ہوتے ہیں پتہ ہے؟ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ جس کے لیے کیا جا رہا ہے، اگر وہ بت ہے، وہ شیطان ہے، کوئی درخت ہے، کوئی جانور ہے، یہ سب نچلی حقیر مخلوقات ہیں، ان کے لیے کرے تو یہ شرک ہے۔ لیکن وہیں اگر کسی نبی کے لیے کرے، کسی فرشتے کے لیے کرے، کسی بزرگ کے لیے کرے، کسی ولی کے لیے کرے، کسی عظیم شخصیت کے لیے کرے، لوگ کہتے ہیں یہ شرک نہیں۔ کیوں نہیں سمجھتے؟ اس لیے کہ ان کی نظر میں شاید یہ غلط فہمی ہے کہ شرک اس لیے شرک ہے کہ آپ چھوٹوں کے لیے کر رہے ہیں۔ شرک کا معنی ہی یہ ہے کہ آپ شریک کر رہے ہیں، مسئلہ یہ نہیں کہ کس کو شریک کر رہے ہیں، اللہ کے ساتھ کس کو شریک کر رہے ہیں۔ جو کام اللہ کے لیے کرنا چاہیے وہ کام آپ کس کے لیے کر رہے ہیں، یہ مسئلہ نہیں۔
जो काम सिर्फ अल्लाह के लिए करना चाहिए वो अल्लाह के अलावा के लिए आप कर रहे हैं। आप देखें, ईसाइयों ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के लिए किया, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम उनके नबी और हमारे भी नबी इस माने में कि हम तमाम अंबिया पर ईमान लाने वाले हैं। अब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में अगर आप सूरह माईदा की आखिरी आयतें आखिरी रुकू पढ़कर देखेंगे, अल्लाह ताला रोजे कियामत उनसे पूछेगा, अरे ईसा क्या तुमने हुक्म दिया था कि मेरे बाद मेरी इबादत करो? हजरत ईसा कहेंगे कि नहीं मेरे रब, मैंने वही कहा जो तूने कहा, मैंने वही कहा जिसका तूने हुक्म दिया, और जब तक मैं था इस चीज की मैंने कोई गुंजाइश नहीं रखी कि कोई तेरा हक मुझे दे या तेरी इबादत करने के बजाय मेरी इबादत करे, ये मैंने नहीं की। मेरी वफात के बाद अब तू ही गवाह है कि इनके अंदर ये कहां से चीज चली आई। मसला क्या बताना चाहता हूं, अगर शिर्क इसलिए बुरा होता कि आप अल्लाह के साथ किसी जानवर को, किसी परिंदे को, किसी दरख्त को या किसी बुत को, किसी पत्थर को, किसी आस्ताने को, फना को करना इसलिए शिर्क होता, तो हजरत ईसा के साथ शिर्क करने वाली बात ना नहीं होती ना। अल्लाह ने पूछा क्यों वहां पर? ये पहली बात आप और मैं समझें, ये बुनियादी मसला हम और आप समझें। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाम का क्या कहना, अल्लाह तबारक व तआला के बाद कायनात की सबसे अजीम हस्ती प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये हम सब मुसलमानों का ईमान व अकीदा, बादस खुदा बुजुर्ग तुई, किस्सा मुख्तसर आप ही हैं, अल्लाह के बाद आप ही का मुकाम, अल्लाह के नबी के बाद अल्लाह के दीगर अंबिया का मुकाम है। अंबिया अलैहिस्सलाम, हजरत नूह, हजरत इब्राहिम, हजरत मूसा, हजरत ईसा, प्यारे नबी मोहम्मद उलुल अज़्म मिनर रुसुल, और इनके अलावा भी जितने अंबिया, जितने अंबिया, सारे अंबिया का मुकाम बहुत ऊंचा। अंबिया के बाद सहाबा किराम का मुकाम बहुत ऊंचा, बहुत ऊंचा, अंबिया से नीचा है, लेकिन आम इंसानों, ताबीन, तबे ताबीन और हम और आपके मुकाबले में तो बहुत ऊंचे लोग हैं ईमान और अमल के एतबार से। ऐसे ही अगर आप देखते जाएं, हमसे पहले जो नेक लोग गुजरे, जो ईमान वाले, सही अकीदे वाले, सही अमल वाले, वो हमारे मुकाबले में बड़े मोहतरम हैं, और इन सब का एहतराम करना, उनका हक अदा करना, यह है इस्लाम का तकाजा। इस्लाम ने हम और आपको क्या सिखाया? अल्लाह के नबी ने फरमाया, जो हम में से बड़ों की इज्जत ना करे, दूसरी रिवायत में फरमाया, जो हम में से बड़ों के मुकाम को ना पहचाने, फलैसा मिन्ना, वो हम में से नहीं। यह मसला असल में क्या है, न बुजुर्गों के, बलियों के, अंबिया के, और सिर्फ इंसानों में नहीं, फरिश्तों भी, फरिश्ते भी नेक हैं, गुनाहों से अल्लाह ने उनको पाक रखा है, फरिश्ते भी हैं, कोई भी हो, इन सब के मुकाम और एहतराम का मामला नहीं, ये तो मुत्तफक अलैह चीज है कि उनका एहतराम होना चाहिए। मसला असल में कहाँ है? मसला असल में इस मसल के यहां आकर रुकता है कि क्या इस एहतराम का मतलब यह है कि हम उन्हें वो चीजें देने लगे जो अल्लाह ताला की इबादत के दायरे में दाखिल होती, जो चीजें अल्लाह की इबादत करार पाती हैं, उनमें से कोई चीज अगर इनको देंगे तो ये नहीं देखा जाएगा कि आप किनको दे रहे हैं। उनका एहतराम है, उनका मुकाम है, उनके हुकूक हैं, लेकिन जो हक अल्लाह ताला का था वो गैरुल्लाह की तरफ नहीं जाना चाहिए, यही असल में शिर्क है, और इसी से अल्लाह तबारक व ताला ने बचने की तरकीब की। मैं आपको बताऊं, ये जो लोग समझते हैं कि शिर्क उस वक्त शिर्क है जब आप किसी कमतर के साथ करें, सूरह नूह अगर आप पढ़ेंगे, अल्लाह ताला ने कौम नूह का तज़किरा किया, नूह अलैहिस्सलाम की कौम का तज़किरा करने के बाद अल्लाह ताला ने उनकी कौम के कुछ नाम जिक्र किए, वद, सुवा, यहूद, यहूद, नस्र, पांच नाम अल्लाह ताला ने जिक्र किए। हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा बयान करते हैं, ये पांच नाम बज़ाहिर बुतों के नाम लगते हैं ना, ये उनकी कौम के नेक लोग थे, ये उनकी कौम के नेक लोग थे, कि उन लोगों के, नेक लोगों के गुजर जाने के बाद शैतान ने पहले पहल कहा कि इन नेक लोगों की तस्वीरें बनाओ, इनकी फोटो बनाओ, या इन लोगों को जिंदा रखो अपने दरमियान, उनको जिंदा रखो। कैसे जिंदा रखेंगे? वो तो चले गए इस दुनिया से, उनको जिंदा रखने का तरीका, उनकी तस्वीर बनाओ, उनका स्टैचू बनाओ, उनको बनाओ। और पहली नस्ल को सिर्फ इतना कहा शैतान ने कि ये तुम्हारे मोहतरम लोग हैं, काबिल एहतराम लोग हैं, और जब ये नस्ल गुजर गई, अगली नस्ल आई या अगली नस्लें आई, तो शैतान ने अगली नस्लों के दिल में डाला कि ये जो लोग हैं ना, ये जो तस्वीरों में जिनको देखते हो, स्टैचू में जिनको देखते हो, जिनको तुम्हारे आबा व अजदाद ने बड़ी इज्जत और एहतराम के साथ रखा, इसलिए रखा है कि ये अल्लाह के बड़े नेक लोग थे,
और जब उनको अल्लाह तक पहुंचना होता था तो इन तक पहुंचते थे या उन्हें अल्लाह तक पहुंचा देते थे। ये आप जो है हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा की तफसीर है। हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा ने यह तफसीर बयान की है। सूरह नूह में जाकर आप कुरान पढ़कर देखिए, मालूम क्या हुआ, जो काम इबादत कहलाए, जो काम कुरान और सुन्नत से इबादत साबित हो जाए, उस काम को अगर आदमी गैरुल्लाह के लिए करता है, वो गैर अल्लाह के नबी हो, वो अंबिया अलैहिस्सलाम हो, वो औलियाए किराम हो, वो मोमिनीन सालिहीन हो, वो शहीद शुहदा हो, वो अल्लाह तबारक व तआला के नेक बरगुजीदा फरिश्ते हो, अल्लाह तआला के वो सारे बंदे जो नेकी की मिसाल है अपनी आप की जिंदगी में वो भी हो, तो भी शिर्क है। और अगर कोई उनसे नीचे आकर अगर हकीर किस्म की मखलूकात को, दरख्त को, चरिंद को, परिंद को, जानवर को, सांप को, बिच्छू को, अगर इनको अल्लाह ताला के साथ जो मामला होने चाहे वो अगर इनको देता है, ये तो और ज्यादा खुला, और बड़ा मामला, और खुली गुस्ताखी है। यही असल में तौहीद है, यही असल में अल्लाह की इबादत है, और इसी का अल्लाह ने हमें हुक्म दिया। अल्लाह ने फरमाया, वमा उमिरु इल्ला लियअबुदुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन हुनफा। क्या प्यारा लफ्ज अल्लाह ने कहा, देखो अल्लाह ने कहा वमा उमिरु इल्ला लियअबुदुल्लाह, इनको हुक्म ही इस बात का दिया गया था कि वो अल्लाह की इबादत करें। हुनफा, अरबी जबान में लफ्ज हनीफ हुनफा जमा है। हनीफ का माना क्या मालूम है आपको, जो सबसे रुख मोड़ कर एकसू हो जाए, सबसे रुख फेर कर एक तरफ हो जाए। हुनफा का मतलब क्या है, हुनफा का मतलब वो जो अपने तमाम मामलात में सारी मखलूकात सारी कायनात से बेनियाज होकर सबसे कट कर अल्लाह ताला से जुड़ जाने वाले होते। इसीलिए अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में क्या कहा, अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में ये बात कही, इन इब्राहिम कान उम्मतन क़ानितन लिल्लाह हनीफा। हजरत इब्राहिम तमाम इन किस्म के माबूदों से रुख फेर कर अल्लाह की तरफ यकसू होने वाले थे। ये जो बात है, अल्लाह के नबी ने कहा बुइस्तु बिल हनीफियति समअ, मुझे जो दीन देकर भेजा गया है वो दीन भी देने हनीफियत है, और हनीफियत का मतलब ये कि ये उसी बुनियाद पर कायम है कि बंदे सबसे रुख फेर कर अल्लाह ताला की तरफ मुतवज्जे हो जाए, एक अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो जाए। बल्कि अल्लाह ताला ने हदीस कुदसी में ये भी बयान फरमाया कि इन्नी खलक्तु इबादी कुल्लहुम हुनफा, अल्लाह ने फरमाया कि मैंने अपने सारे बंदों को हनीफ ही पैदा किया, पैदा जब किया तो सबको मुवाहिद पैदा किया था, वो सबसे रुख फेर कर अल्लाह की तरफ मुतवज्जे होने वाले थे। फजदादतहुम शयातीन, लेकिन बाद में चलकर शैतानों ने इनको उचक लिया, शैतानों ने इन्हें उचक लिया। जैसे आज हमारे समाज में ना, कभी औलिया के एहतराम के नाम पे, कभी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शान और मुकाम के नाम पर, कभी बुजुर्गों की अजमत और बड़ाई के नाम पर, कभी औलिया के नाम की करामतों के नाम पर, कभी किसी नाम पर किसी नाम पर, लेकिन हुआ क्या, जो काम था कि ये बंदे अपनी सारी जिंदगी में अल्लाह की तरफ यकसू थे, कैसे यकसू, कुरान में अल्लाह ने कहा कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाय व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन ला शरीक लह व बिذلك امرت। सुभान अल्लाह, अल्लाह ने कहा अल्लाह के नबी आप कह दीजिए इन्ना सलाती बिला शुबा मेरी नमाज, व नुसुकी मेरी कुर्बानी या मेरी इबादत, وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي मेरी सारी जिंदगी और मेरा मरना जीना मरना सब कुछ, लिल्लाह अल्लाह ही के लिए है, रब्बिल आलमीन जो तमाम जहानों का पालने वाला है, ला शरीक लह ये जो मेरी यकसुई है ना, इस यकसुई में कोई शरीक नहीं, ये जो मैं अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हूं ना, ला शरीक लह इसमें कोई शरीक नहीं, وَبِذَلِكَ أُمِرْت मुझे इसी बात का हुक्म दिया, मैं भी सबसे पहले फरमा बरदार हूं और मैं इसी बात की दावत भी देता हूं, यही मेरी दावत है, इसी पैगाम के साथ मैं भेजा गया हूं, बुइस्तु बिल हनीफियति समअ, इसी हनीफियत के साथ मैं भेजा गया हूं। मेरे भाइयों, ये है असल में हमारा ईमान, ये है असल में हमारी तौहीद, ये है असल में हमारी और आपकी अल्लाह के लिए बंदगी, ये है असल में मेरा और आपका इम्तिहान कि अल्लाह ने कहा पैदा किया तुम्हें तौहीद पर, अब बस देखना यह है कि मरते हो तौहीद पर कि नहीं, इम्तिहान है। और ये अल्लाह ने बात साफ कर दी है कि शैतान आएगा, हर तरह के वसवसे आएंगे, बहुत सारी चीजें आएंगी जो आपको इस मकसद से गाफिल करने की कोशिश करेंगे। आप क्या समझते हैं पिछली उम्मतों में जो शिर्क आया ना,
उनका आगाज तौहीद से हुआ था। हजरत आदम अलैहिस्सलाम मुवहिद हैं, तौहीद के इमाम हैं, पहले इंसान हैं, पहले नबी हैं, तौहीद की बुनियाद हैं। लेकिन बाद में चल के उनकी औलाद में शिर्क आया, हजरत नूह अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने भेजा। नूह अलैहिस्सलाम ने तौहीद पर कौम को कायम किया, कौम के अंदर बाद में चलकर तकरीबन हजरत इब्ने अब्बास ने कहा 10 सदियों के बाद अल्लाह ताला ने यह सूरत पैदा की कि उनके अंदर भी शिर्क आया। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कौम, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कौम ने इनकार किया, लेकिन आपकी अपनी जो बनू इस्माइल और हजरत इसहाक से बनी इसराइल, जो हजरत याकूब से बनी इसराइल, जो हजरत इसहाक के बेटे, तो ये जो चले ना, ये भी इब्तिदा में उसी तौहीद पर थे, बाद में चलकर शिर्क उनके अंदर आया। ये वही बात कि अल्लाह ने इनको हनीफ पैदा किया था, शैतानों ने इन्हें उचक लिया। और आज आपको मैं ये बताऊं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस उम्मत के बारे में भी पेशगोई फरमाई। अल्लाह के नबी ने फरमाया कियामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक कबीले दौस की औरतें दोबारा ज़ुल खुलासा के अतराफ चक्कर ना लगाने लग जाए। ज़ुल खुलासा कबीले दौस का एक बुत था, अरबों के यहां रिवाज था, हर कबीले का एक बुत होता था। वैसे वो अल्लाह पर ईमान रखते थे, लेकिन अल्लाह के साथ और ये बात बताऊं अल्लाह के बाद, अल्लाह के साथ और अल्लाह के बाद वो मानते थे कि हमारा भी एक खुदा है, हमारा भी एक बुत है, हमारा भी एक शरीक है। वो ये मानते थे कबीले दौस का बुत था दुल खुलासा। इस दुल खुलासा के पास अल्लाह के नबी ने कहा इस्लाम आने के बाद कबीले दौस मुसलमान हो गया तो ये बुत चला गया, लेकिन अल्लाह के नबी ने कहा कियामत से कबल ये कौम दोबारा लौटेगी उसी तरह। ये वही है जो अल्लाह के नबी ने कहा था ना लतत्तबिउन्ना सनन मन काना क़ब्लकुम, तुम लोग भी अपने से पहले वाली कौमों के नक्शे कदम पर चलोगे। उनका आगाज तौहीद पे होता था, बाद में आके शैतान उचकता था, आदम की औलाद में बाद में चलकर उनकी उम्मत में शिर्क आया, हजरत नूह की उम्मत में बाद में चलकर शिर्क आया, हजरत इब्राहिम की उम्मत में बाद में चलकर शिर्क आया। अल्लाह के नबी ने यह बात भी कही कि मेरी उम्मत के अंदर भी ये शिर्क आएगा। मेरे भाइयों, आज मेरा अपना उनवान जो है, इस उनवान की बुनियाद असल में इसी पैगाम को देना है कि एक बड़ा अहम मसला है जिसे हम दुआ कहते हैं, जिसे हम दुआ कहते हैं, इस दुआ के दरवाजे से यही शिर्क उम्मत के बहुत सारे अफराद के अंदर दाखिल हुआ है। यही दुआ जो है, ये दुआ का जो बाब है, यही से शिर्क उम्मत के अंदर दाखिल हुआ है। कहां दाखिल हुआ, कैसे हुआ, यही मुझे वाजे करना है, लेकिन इस वजूह वजाहत के लिए मुझे ये बुनियादी गुफ्तगू आपके सामने रखनी पड़ी। मैं लौटता हूं अपने आगाज की तरफ। मैंने सवाल किया था आपसे कि मेरा उनवान ये है कि क्या दुआ इबादत है, क्या दुआ इबादत है। देखो, कोई सवाल अगर दीनी सवाल हो, कोई सवाल अगर दीन से मुताल्लिक हो, उसका जवाब अगर कुरान में मिल जाए कि उससे बेहतर कोई जवाब हो सकता है। कोई सवाल अगर आए हमारे सामने दीनी सवाल, उसका जवाब अगर कुरान में मिल जाए उससे बेहतर कोई जवाब हो सकता है। किसी सवाल का जवाब अगर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साफ अल्फाज में जवाब मिल जाए तो क्या फिर उससे बेहतर कोई सवाल, कोई जवाब हो सकता है। और यह भी बताओ अल्लाह ताला के इस कलाम में, कुरान मजीद के अंदर अगर जवाब मिल जाए फिर किसी और जवाब को तलाश करने की जरूरत है क्या? प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज में जवाब मिल जाए तो फिर क्या उसका फिर और जाकर जवाब तलाश करने की जरूरत है? नहीं। एक मुसलमान ये चीज मानता है, मसला असल में क्या है, मसला जैसा है वैसा कुरान और सुन्नत की रोशनी में पढ़ने का सलीका हमें आना चाहिए। अल्लाह से दुआ करो कि अल्लाह इस उम्मत के हर मुसलमान को यह मौका दे कि वह कुरान और सुन्नत को इस वजाहत और आसानी के साथ पढ़ने वाला बन जाए। यकीन माने, ये दीन की वो पहली बुनियाद है कि जिसकी बारीकियां अल्लाह ताला ने बड़ी तफसील से कुरान और सुन्नत में बयान की है। और अगर आप सारी चीजों से ऊपर उठकर अल्लाह से डर कर अल्लाह की खुशनूदी के लिए इस कुरान को पढ़ेंगे, नबी अलैहिस्सलाम की अहादीस को पढ़ेंगे, ये कुरान और सुन्नत हमें और आपको इन जिस्म के मसाइल का शाफी काफी जवाब देने के लिए काफी हो जाएंगे। मैं आपके सामने बताऊं क्या दुआ इबादत है, क्या दुआ इबादत है, इसका जवाब आपको अल्लाह के नबी की हदीस में मिलेगा और इसका जवाब आपको अल्लाह ताला की किताब कुरान मजीद में मिलेगा। मैं पहले अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का तज़किरा करता हूं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुस्नद अहमद की रिवायत है, हसन दर्जे की रिवायत है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अद्दुआ हुवल इबादा, अल्लाह के नबी ने फरमाया दुआ ही इबादत है।
अल्लाह के नबी ने फरमाया अद्दुआ हुवा इबादा, मुस्नद अहमद की रिवायत है, हसन दर्जे की रिवायत है, यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। अल्लाह के नबी ने कहा अद्दुआ हुवा इबादा, दुआ ही इबादत है। एक और रिवायत तिर्मिजी में आई जिसका लफ्ज है अद्दुआ मुखुल इबादा, कि दुआ इबादत का मग़्ज़ और खुलासा और निचोड़ है, लेकिन उसकी रिवायत सनद के एतबार से ज़ईफ। अलबत्ता दुआ हुवल इबादा, दुआ ही इबादत है, यह रिवायत हसन दर्जे की हजरत मुस्नद अहमद के अंदर रिवायत मौजूद है। जब अल्लाह के नबी ने साफ तौर पे कहा दुआ इबादत है, तो इसका मतलब यह हुआ कि दुआ के माने में जो भी बातें आती हैं, ये बातें सिर्फ अल्लाह के साथ खास होनी चाहिए, गैरुल्लाह में से किसी को इस दुआ का कोई हिस्सा हमें नहीं देना चाहिए। बात साफ है, इंशाअल्लाह बात वाज़ेह है। कुरान मजीद की तरफ आते हैं, मैंने अपनी गुफ्तगू का आगाज किया तो आपके सामने आयत करीमा पढ़ी कि अल्लाह ताला ने फरमाया वकाद रब्बुकुम उदउनी अस्तजिब लकुम। अल्लाह ने फरमाया वकाद रब्बुकुम, और तुम्हारे रब ने कहा उदउनी, तुम मुझे पुकारो, तुम मुझसे दुआ करो, उदउनी तुम मुझे पुकारो, अस्तजिब लकुम मैं तुम्हारी पुकार का जवाब दूंगा, कबूल करूंगा तुम्हारी दुआ। फिर आगे अल्लाह ने कहा इन्नल लदीना यस्तकबिरूना अन इबादती, बिना शुबा जो लोग मेरी इबादत से तकब्बुर करते हैं, मुझसे मांगने, मेरे सामने सवाल करने, मुझे पुकारने, इससे तकब्बुर करते हैं, सयदखुलूना जहन्नम दाखिरीन, तो ऐसे मुतकब्बिर जो मुझसे दुआ नहीं करना चाहते जहन्नम में जलील होकर दाखिल होंगे। सुभान अल्लाह। अलीम ने लिखा कि ये अल्लाह ताला की इस आयत के अंदर अगर आप देखेंगे, अल्लाह ने हुक्म दिया कि मुझे ही पुकारो, और कहा जो मेरी इबादत आगाज पुकार से दुआ से किया, इख्तिताम इबादत से किया, ये बतलाने के लिए कि दुआ ही इबादत है जो अल्लाह के नबी ने कहा। और आप मुसरत अहमद की रिवायत अगर पढ़ेंगे ना, तो अल्लाह के नबी ने यह माना बताया, अल्लाह के नबी ने यही दुआ यही बात कही, दुआ हुवल इबादा, दुआ ही इबादत है। और ये कहने के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, ताईद के तौर पर अपनी बात की ताईद और दलील के तौर पे, हालांकि नबी की बात खुद अपने आप में दलील, नबी की बात खुद अपने आप में हुज्जत है, लेकिन अल्लाह के नबी ने कहा ये मेरी बात वही है जो बात कुरान में अल्लाह ने कही है, और यही आयत पढ़ी वकाल रब्बुकुम उदउनी, तुम्हारे रब ने कहा कि तुम मुझे पुकारो, मुझसे दुआ करो, अस्तजिब लकुम मैं तुम्हारी दुआ को कबूल करूंगा, इन्नल लदीना यस्तकबिरूना अन इबादती, बिना शुबा जो लोग मेरी इबादत से तकब्बुर करते हैं वो जहन्नम में जलील होकर दाखिल होंगे। ये बात अल्लाह के नबी ने खुद पढ़कर सुनाई। मेरे भाइयों, हमारे और आपके सवाल का आधा जवाब यहां मुकम्मल होता है। आधा क्यों कह रहा हूं, जवाब पूरा है, जवाब पूरा है अल्लाह के नबी की बात में और अल्लाह ताला की आयत में जवाब पूरा है, लेकिन उसका माना और मतलब अभी हमने पूरी तरह से समझा नहीं, इसलिए आधा कह रहा हूं। यहां आपके सामने ये बात तो साफ है कि अल्लाह ताला ने ये बात साफ तौर पर बता दी कि दुआ ही इबादत है। तो मेरा सवाल क्या था, उनवान क्या, दुआ इबादत है? हाँ दुआ इबादत है, हाँ दुआ इबादत है। किसने कहा? अल्लाह ने कहा। किसने कहा? रसूलुल्लाह ने कहा। किसने कहा? हम मुसलमानों ने कहा। जब अल्लाह उसका रसूल कहते तो हम कहेंगे, और सारी दुनिया के सामने डंके की चोट पे बार बार कहेंगे कि दुआ इबादत है, ये अल्लाह ही के लिए खास होनी चाहिए, सारे लोगों को समझाएंगे। मेरे भाइयों, मैं बहुत अफसोस के साथ ये बात अक्सर कहता हूं कि हमारे दरमियान ये मसलकों की जो तकसीम हुई ना, वो मसलक किस में थे पता है आपको? वो मसलक फिकही मसाइल में होते थे, यह हनफी शाफी मालिका मालिकी फिकही मसाइल में होते थे। आज अफसोस का ये मामला है, ईमान और अकीदे और तौहीद और शिर्क का मसला भी मसलक का मसला बन गया। इनके मसलक में जायज है, उनके मसलक में जायज नहीं है। ये तौहीद और शिर्क का मसला तो है नहीं, तौहीद और शिर्क का मसला तो कोई मसलक का मसला है नहीं। अल्लाह रहम फरमाए, अगर कुरान को आप खुले दिल से पढ़ेंगे, ये कुरान अल्लाह ताला ने शिफा उल्लिमा फिस सुदूर, दिल में जो आपके शुभात वसवसे ख्यालात आते हैं उन तमाम का इलाज करने वाली ये किताब अल्लाह ने भेजी है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम हमें समझाने वाले, आप मुबय्यिन हैं, आप लितुबय्यिना लिन्नासि मा नुज़िला इलैहिम, जो किताब उन पे उतारी गई है उसको आप खोल खोल कर बयान करते, ये देखो दुआ क्या है अल्लाह के नबी ने समझा दिया बता दिया। मेरे भाइयों, हम आगे बढ़ते हैं और ये देखते हैं कि ये दुआ इबादत है तो ये कौन सी दुआ, इस दुआ का मतलब क्या है। देखिए, यहां मैं आपको कुछ अल्फाज बताता हूं और इन अल्फाज का फर्क बताता हूं और फिर उसके बाद मसले को मुकम्मल करता हूं। पहला लफ्ज है दुआ, दुआ,
दूसरा लफ्ज है इस्तियानत, अल इस्तियानत, इस्तियानत। तीसरा लफ्ज है अल इस्तिगाथ, अल इस्तिगाथ। और चौथा लफ्ज है अल इस्तियाद। ये चार कलिमात हैं। इसी तरतीब से अगर आप याद रख सके ना तो ये दुआ इबादत है, तो किस माने में इबादत है या आप खुद भी समझ कर सामने वाले को समझा सकते। दुआ के अंदर दो माने आते हैं। दुआ का अगर हम उर्दू में तर्जमा करें तो उसका माना होता है पुकारना, पुकारना, बुलाना, आवाज देना। दुआ का माना होता है पुकारना। मेरे भाइयों, ये लैंग्वेज अरबी लोगवी माना है किसी को पुकारना। शरीयत में जिसे दुआ कहा गया है, अल इल्म ने कुरान और सुन्नत के तमाम आयत और अहादीस को इकट्ठा करने के बाद ये बात लिखी है कि दुआ दो किस्म की होती है। अल्लाह ताला ने ये कहा ना, उदउनी, तुम मुझे पुकारो। तो ये पुकार कैसे होगी? कहा दो तरीके से ये पुकार होती है। एक दुआ होती है जिसे दुआ उल इबादा कहते हैं, और दूसरी होती है जिसे दुआ उल मसअला कहते हैं अरबी जबान में। मैं उर्दू में आपको समझा दूं। एक पुकार वो पुकार होती है जिसमें बंदा सिर्फ अल्लाह की किबरियाई बयान कर रहा है, अल्लाह की अजमत बयान कर रहा है, अल्लाह ताला की बड़ाई बयान कर रहा है, अपनी आजिजी का इजहार कर रहा है, अपनी बेबसी का इजहार कर रहा है, अपने आप को अल्लाह ताला के सामने झुका रहा है, अपने आप की नफी गोया कर रहा है कि मैं कुछ नहीं हूं अल्लाह ताला, तू है बस। इस माने में तू है कि तेरे सामने मेरी कोई हकीकत नहीं, तू ही असल है, तू ही असल में माबूद बरहक है। ये अल्लाह ताला की अजमत के लिए जो पुकार आ जाता है, या अल्लाह, या रहमान, या रहीम, या हय, या हन्ना, या मन्ना, या दल जलाल वल इकराम, या हय्यू, या कय्यूम, ये वो नाम है जो अल्लाह तबारक व ताला की अजमत को बताते हैं। अल्लाह का हर नाम बड़ा अजीम है। वक्त इजाजत नहीं देता कि मैं अल्लाह ताला के नामों के अंदर पाई जाने वाली अजमत की तरफ जाऊं, लेकिन ये एक बात आपको बता देता हूं, याद रखें, हर नाम अल्लाह ताला की बहुत बड़ी जो है सना है, अल्लाह की बहुत बड़ी तारीफ है। जैसे मैं आपको कहूं, आपका एक नाम वालिदैन ने आपको रखा, आपकी बहादुरी देकर शहर के लोगों ने आपको बहादुर रख दिया या पहलवान नाम रख दिया, आपकी जहानत को देखकर आपके दोस्तों ने बड़ा जहीन आदमी रख दिया, स्मार्ट रख दिया, कुछ भी रख दिया। मैं अगर आपको मुसलसल आपके हकीकी नाम के साथ आपको पहलवान भी कहूं, आपको बहुत जहीन भी, जो जो लकब आपको दिए गए पुकारता रहूंगा, आपको खुशी होगी कि नहीं होगी? एक इंसान, मामूली इंसान, हकीर से इंसान अपनी कुछ खूबियों का तज़किरा सुनता है तो खुश होता है। रब्बे दुल जलाल का ये हक है कि हम रब को पुकारें, उसकी ताजीम के लिए, उसकी अजमत और किबरियाई के लिए बोले कि अल्लाह का नाम लेकर उसे पुकारें। एक दुआ ये है, एक पुकार ये है। जाहिर बात है, ये पुकार क्या हम गैरुल्लाह को पुकार सकते हैं इस अंदाज में? वो जो जज्बा है बंदगी का कि मैं तेरा बंदा हूं, मैं तेरा गुलाम हूं, मैं तेरा मोहताज हूं, मैं तेरे सामने आजिज हूं, हकीर हूं, मेरी कोई हैसियत नहीं, हकीकत नहीं, तू बड़ा अजीम है, तेरी अजमतें, तेरी किबरियाई, तेरी बड़ाई, ये जो पुकार है ये किसके लिए होनी चाहिए? ये अल्लाह के लिए होनी चाहिए। ऐसा नाम अगर मैं गैरुल्लाह करूं, अगर मैं कहूं या रसूल अल्लाह, इस माने में कहूं या रसूल अल्लाह, अजमत और किबरियाई के इजहार के लिए कहूं, तो ये अल्लाह तबारक व तआला को किया जाने वाला काम मैंने रसूलुल्लाह की तरफ भेज दिया। देखो, दो चीजों में फर्क रखो, मैं आगे बताऊंगा कि जिंदगी के हालात में किसी को बुलाना, ए फुला, मैं कहूं ए अब्दुल्ला, ए अब्दुर्रहमान, ए जैद, ए खालिद, ए हामिद, सामने की पुकार, ये पुकार नहीं, वो जो अजमत और किबरियाई के इजहार के लिए, उनके मुकाम की अजमत को बयान करने के, वो अल्लाह ताला का हक है। उदउनी, मुझे पुकारो, ये अल्लाह ताला को दी जाने वाली पुकार है। इसको कहते हैं दुआ इबादत, कि आदमी सिर्फ अपनी इबादत और बंदगी, अपनी गुलामी के इजहार के लिए जो पुकार देता है, उस पुकार को जो है अल्लाह ताला की दुआ कहते हैं, यानी अल्लाह ताला को पुकारना कहते हैं। और दुआ की दूसरी किस्म या दूसरा दर्जा क्या है? दुआ उल मसअला कहते हैं, यानी आदमी सवाल करने के लिए अपनी किसी भी जरूरत के लिए पुकारे, अपनी किसी भी जरूरत के लिए पुकारे। ये पुकार ये भी अल्लाह ताला ही से होनी चाहिए, गैरुल्लाह के लिए नहीं होनी चाहिए। अब यहां मैं आपको बताऊं, लफ्ज दुआ है, इसमें जो है ये इबादत के लिए पुकारना भी दाखिल है, जरूरत के लिए पुकारना भी दाखिल है। अगर सिर्फ जरूरत को पुकारने के लिए लफ्ज इस्तेमाल करना चाहे, उसके लिए इस्तियानत कहते हैं, मदद तलब करना। हम कहते हैं इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ऐ मेरे रब,
मैं तेरी ही इबादत करता हूँ और तुझी से मदद तलब करता हूँ। सुभानअल्लाह, हर नमाज में अल्लाह ने हमें ये सिखाया कि ये दुआ अल्लाह का हक है, ये दुआ इबादत है, और ये सिर्फ अल्लाह का हक है, ये हर नमाज में अल्लाह ने सिखाया। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ये जो मदद के लिए, सवाल के लिए पुकारना जो है, वही इस्तियानत कहलाता है। अब ये इस्तियानत मदद दो चीजों में होती है, कोई अच्छी चीज मांगना हो, कोई अच्छी चीज तलब करना हो, तो भी अल्लाह को पुकारता है, और किसी नुकसान से, किसी शर से, किसी बुरी चीज से बचना हो तो उसके लिए भी आदमी अल्लाह ही को पुकारता है। इस्तियानत में ये दोनों माने हैं। अब उससे नीचे आइए, अगर आप सिर्फ नुकसान से बचने के लिए पुकारते हैं, उसके लिए खास लफ्ज है अल इस्तिगाथा, गौस, मदद के लिए पुकारना। अविफनी, मेरी मदद फरमा, मुश्किल में, तकलीफ में, परेशानी में, कारोबार में नुकसान, बीमारी है, दुश्मन का खतरा है, वगैरह वगैरह, जो बुरे वक्त में आदमी पुकारता है वो खास तौर पर अल इस्तिगाथा कहलाती है। अल्लाह ताला मेरी मदद कर, और मदद कई तरह से हो सकती है, नुकसान में जो मदद होती है वो भी कई तरीके से हो सकती है, और अगर उसमें खास किस्म की मदद, कहना हर शर से बचा के मुझे अपनी पनाह में ले ले, तो उसको हम कहते हैं अलिस्तियादतु, कि अल्लाह की पनाह मांगना, अल्लाह की पनाह मांगना। आप ये बात कुरान में पढ़कर देखेंगे, दुआ भी अल्लाह के लिए, इस्तियानत भी अल्लाह ही के लिए, इस्तिगाथा मदद मुश्किल वक्त में तलब करना ये भी अल्लाह के लिए, अलिस्तियादा पनाह मांगना ये भी अल्लाह ही के लिए खास है। आप अगर देखते जाएंगे सारे के सारे ये मानी अल्लाह ही के लिए खास हैं, गैरुल्लाह को इनमें से कोई माना नहीं दिया जा सकता, इनमें से कोई माना गैरुल्लाह को नहीं दिया जा सकता। मैं बड़ी तेजी से दो चार आयतें आपके सामने पढ़कर सुना देता हूं। दुआ के लिए अल्लाह ने कहा वकाल रब्बुकुम उदउनी अस्तजिब लकुम, तुम्हारे रब ने कहा मुझी को पुकारो, ये दुआ की भी दलील है, इस्तियानत की भी दलील है, ये इस्तिगाथा की भी दलील है, ये इस्तियादा की भी, इसलिए कि सारी चीजें दुआ की किस्मों में, दुआ में दाखिल है ये सारे मानी। लेकिन अगर आप अलग से देखना चाहें, अल्लाह ताला ने इस्तियानत मदद तलब करने के लिए अल्लाह को पुकारना, इसके बारे में खास तौर पर सूरह फातिहा में अल्लाह ने कहा इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हदीस में समझाया, हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जानवर पर बिठाया, और अल्लाह के नबी ने कहा या गुलाम इन्नी उअल्लिमुका कलिमात, ऐ बच्चे देख मैं तुझे कुछ कलिमात सिखा रहा हूँ, यानी कुछ बड़ी अहम बातें सिखा रहा हूँ। और उसके बाद अल्लाह के नबी ने कहा इहफ़िज़िल्लाह यहफ़िज़, इहफ़िज़िल्लाह तजिदहु तुजाहक, और आगे फरमाया इज़ा सअलता फ़सअलिल्लाह, जब मांगना हो तो सिर्फ अल्लाह से मांगो, जब मांगना हो तो अल्लाह ही से मांगो। अगर हम इसको कहें लफ्ज बदल करके, वो दुआ जो दुआए मसला है, जरूरत के लिए पुकारने की बात है, वो पुकार किसके लिए रखो, अल्लाह के लिए रखो। और जब मदद तलब करो, इस्तियानत, अल्लाह ने कहा फस्तईन बिल्लाह, अल्लाह के नबी ने कहा फस्तईन बिल्लाह, अल्लाह ही से मदद तलब करो। ये कुरान है, ये सुन्नत है, जो बताते हैं कि पुकारना सिर्फ अल्लाह ताला को चाहिए, गैरुल्लाह को नहीं पुकारना चाहिए। कुरान और सुन्नत ने हम और आपको सिखाया। कुरान में कितनी मरतबा अल्लाह ताला ने कहा वो इम्मा यंज़बन्नका मिनश्शैतानि नज़्ब फस्तईन बिल्लाह, अगर शैतान आकर कोई कचोके लगाए, कुछ आपको परेशान, क्या करेंगे आप, पनाह मांगेंगे, किसकी पनाह मांगेंगे, बिल्लाह फस्तईन बिल्लाह, अल्लाह की पनाह मांगो। यहां कोई नहीं जो मुझको और आपको पनाह दे, कोई नहीं जो हम और आपको पना दे। दुआए कुनूत आप पढ़ते हैं, दुआए कुनूत आप पढ़ते हैं, दुआए कुनूत के अल्फाज क्या हैं, दुआए कुनूत के अल्फाज क्या हैं, अल्लाह ताला ने उसमें ग्लव्स करा ला मंजा मिनका इल्ला इलैक, अल्लाह ने इतना बड़ा मसला इसके अंदर हल कर दिया, कहा अल्लाह ताला कभी तुझसे डरते हैं, हमने गुनाह किया है, हम गुनहगार हैं, परेशान, हमने बहुत कुछ तेरी नाफरमानी की, तुझसे डरते हैं तब भी तेरे ही पास आके हम पनाह लेते हैं। ला मंजा मिनका इल्ला इलैक, तुझसे नजात पाने के लिए कहीं और जाने से पे तेरे ही पास आते, और दूसरों के पास से नजात पाने के लिए भी उसी के पास आते, और तुझसे डर है कि हमने बड़े गुनाह किए, तू सजा देगा, हम हकदार, हमें सजा मिलनी चाहिए, तब भी हम तेरी ही तरफ आएंगे, किसी और की तरफ नहीं आएंगे। यही तो अल्लाह ताला ने सिखाया। आप औज़ु बिल्लाह बचपन से बच्चे को पढ़ाते हैं, क्या पढ़ाते हैं आप बच्चे को, क्या पढ़ाते हैं, قل اعوذ بالله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم आप कहते हैं,
आप बावजूद पढ़ते हैं कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक, आप पढ़ाते हैं कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, आप यही तो पढ़ाते हैं कि पनाह कहां मिलती है। मैं आपको बताऊं, इसी को तावीज कहते हैं, इसी को तावीज कहते हैं। तावीज माना क्या है? किसी की पनाह में अपने आप को देना। ये जो आप तावीज तावीज दाएं बाएं ऊपर नीचे बांधते हैं ना, लफ्ज तावीज का माना क्या है? अपने आप को किसी की पनाह में देना। अब इतनी कुरान की आयतें कह रही हैं अल्लाह की पनाह में दो, और आप कहें मैं धागे की पनाह में जाऊंगा, मैं वो बाजूबंद की पनाह में जाऊंगा, कमरबंद की पनाह में जाऊंगा, काले पीले नीले धागे में जाऊंगा, और धागे भी फुला बाबा के नाम का, फुला के नाम का, फुला के नाम। अऊज़ु बिल्लाह, मैं अल्लाह की पनाह में आता हूँ। फस्तईन बिल्लाह, अल्लाह की पनाह में आओ। कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक, मैं रब्बुल फलक जो आसमानों को फाड़ने वाला जो रब है, उस रब की जो मैं पनाह में आता हूँ। कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, मैं उस रब की पनाह में आता हूँ जो तमाम लोगों का रब है। ये क्या है? ये कुरान है जो हम और आपको सिखा रहा है। ये अल्लाह के लिए खास होना चाहिए, ये गैरुल्लाह के लिए नहीं होना चाहिए मेरे भाइयों। इसीलिए ये बात आज याद रखो, दुआ और पुकार जो होती है ना, ये अल्लाह का हक है, अल्लाह के लिए होना चाहिए। अब वो दुआ इस्तियादत की शक्ल में हो, अब वो दुआ जो है इस्तिगाथा मदद की शक्ल में हो, या वो दुआ जो है इस्तियादा पना मांगने की शक्ल में हो। सुभानअल्लाह, हमारी और आपकी दीन की समझ का क्या मुकाम है। हमने अल्लाह के नेक बंदों का नाम भी रखा तो गौस नाम रखा। गौस क्या है? नाम कमाना क्या? गौस कमाना मदद का है, और मदद कौन करता है? अल्लाह ने कहा, मैं और आप ना कहें, अल्लाह ने अम्मा युजीबुल मुद्दर इदा दआ व यक्षिफु सू, है कोई जो किसी परेशान हाल की परेशानी के उसकी पुकार का जवाब दे और उसकी तकलीफ को दूर करे? है कोई? अइलाहुम अल्लाह, अल्लाह ने आगे कहा कि अल्लाह के अलावा भी कोई ऐसा माबूद है? इसका मतलब ये हुआ ऐसी मदद करने का इख्तियार किसी के हाथ में नहीं। और अगर कोई इस माने में किसी बुजुर्ग शख्सियत को गौस कहे, तो क्या ये अल्लाह के साथ जो दुआ है, हक है, वो गैरुल्लाह को देना है कि नहीं? यही तो हम कह रहे हैं, कुरान और सुन्नत को पढ़ा करो मेरे भाइयों। मैं गुफ्तगु को समेटना चाहता हूं, बात बहुत लंबी हो जाएगी तो आपके लिए भी याद रखना मुश्किल हो जाएगी, लेकिन मैं बात को समेटना चाहता हूं तो आपके सामने दो तीन बातें अहम सी रख देता हूं। पहली बात याद रखिए, अब ये सारी गुफ्तगु आपके सामने, दुआ का माना इस्तियादत मदद तलब करने का माना, इस्तियादा मुश्किल में मदद तलब करने का माना, इस्तियादा मुश्किल में खास किस्म की मदद के अल्लाह की पनाह में चला लो ये तलब करना, ये सब अल्लाह के लिए है, ये समझ में आ गया। अब जब आप ये बात कहेंगे ना, अल्लाह के बंदे पता नहीं क्यों इन सब चीजों में मसलक घुसा देते हैं, क्यों मसलक यहाँ आ जाता है। अब यहाँ लोगों को कुरान सुन्नत पढ़कर समझने समझाने के बजाय लोगों को मोटी मोटी मिसालें देते हैं। अच्छा ये बताओ, तुम अब्बू से नहीं मांगते मुझे 10 रुपया चाहिए? तुम अपने अब्बू से नहीं मांगते 10 रुपया चाहिए? तो तुम भी मुशरिक हुए कि तुम अपने अब्बू से मांग रहे हो, अल्लाह से मांगने वाले अब्बू से मांगते हो। अच्छा ये बताओ, बीमार हो गए, डॉक्टर को फोन करके बुलाते हो कि नहीं बुलाते हो? डॉक्टर को फोन करके बुलाते हो, मुशरिक हो गए, गैरुल्लाह से मदद तलब कर रहे हो। भाइयों, ये मिसालें कुरान है, सुन्नत है, ये अल्लाह की किताब है, ये नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत है, ये कुरान के अल्फाज हैं, हदीस के अल्फाज हैं, ये सहाबा ताबीईन के अकवाल हैं, ये हमारे और आपके जहन की उपज है। मैं ये भी मसला आपके सामने समझा देता हूं। देखो, अहले इल्म ने लिखा है कि इस दुनिया के अंदर इंसान को अल्लाह ताला ने जो चीजें दी हैं वो दो हिस्सों में बंटती है। एक हिस्सा वो है जिसका मालिक जो सिर्फ अल्लाह ताला के पास है, किसी और के पास नहीं, और कुछ चीजें हैं जो अल्लाह ताला ने इंसानों के हाथ में रखी। मेरा खर्च का जरिया अल्लाह ने बाप को बनाकर मुझे पैदा किया, मेरी रोटी रोटी का रास्ता उधर से अल्लाह ने रखा। डॉक्टर के पास अल्लाह ने शिफा अल्लाह के हाथ में, डॉक्टर के हाथ में नहीं। इसीलिए ये अकीदे का बड़ा मसाला है कि दवा खाकर भी दवा पे भरोसा नहीं, अल्लाह पे भरोसा करो। वो रास्ता वसीला अल्लाह ताला ने दुनिया के अंदर बनाया है, तो अल्लाह तबारक व तआला ने अहले इल्म ने लिखा, पूरे मसले को समेट कर देखो, अगर पुकारते हो ना, वो शख्स बाहयात हो, हाजिर यानी मौजूद हो सामने, या मौजूद होने के हुक्म में हो जैसे दूर है लेकिन फोन के जरिए आप पहुंच सकते हैं हाजिर के हुक्म में। और तीसरी चीज ये कि जो चीज आप उससे मांग रहे हैं उसके इख्तियार में हो, तो ऐसी चीज के लिए उसे पुकारना, ये जो है उस दुआ में शामिल नहीं है। जिंदा है, हाजिर मौजूद है या मौजूद रहने के हुक्म में है,
और वो शख्स जो चीज उससे मांगी जा रही वो देने पे कुदरत रखता है, उसके इख्तियार में। अब आप किसी बाप से पूछेंगे, ऐ अब्बू जान मेरे घर में औलाद दे दो, वालिद के हाथ में है, ऐ मेरे फलां में जो औलाद दे दो, क्या तो अल्लाह के हाथ में। लेकिन आप अब्बू से पूछेंगे, अब्बू जब खर्च के लिए पैसा नहीं आप मुझे दो, क्यों? उनके इख्तियार में अल्लाह ने दिया है। ये मसला आप समझे कि अगर आप किसी जिंदा इंसान से जो मौजूद है या मौजूद होने के हुक्म में उससे वो चीज तलब करते हैं जो उसके इख्तियार में, तो ये बुलाना, ये पुकारना, ये अल्लाह की पुकार में नहीं है, ये अल्लाह की पुकार में नहीं है। और इन मिसालों को ले जाकर उसके बराबर करना, ये लोगों को जो है असल में मिसगाइड करना है। ये दो अलग मसले, एक सीधा सा इंसान भी अच्छी से समझ सकता है, इस मसले को ले जाकर उस मसले की दलील बनाना ये मिसगाइड करने वाली बात। और मैं आपको बताऊं, यही से असल में मसाइल पैदा करने के लिए कि जो चीज अल्लाह ताला ही की है वो भी गैरुल्लाह से मांगी जा सकती, यानी दुआ को गैरुल्लाह की तरफ फेरने के लिए। यहां क्या करते हैं पता है, औलिया अपनी कब्रों में जिंदा है, शुहदा अपनी कब्रों में जिंदा है, इस मसले को उछालते कहते हैं कि सब जिंदा है, ताकि आप ये जो बात मैंने कही ना, जिनसे मदद तलब कर रहे हैं वो जिंदा, कहते वो भी तो कब्रों में जिंदा है। याद रखो मेरे भाई, इस दुनिया में जैसे सारे इंसान जिंदा है ना, मरने के बाद भी सारे इंसान जिंदा है। अब ताज्जुब मत करें, लेकिन वो जिंदगी कौन सी है? वो बरज़ख की जिंदगी है। इस दुनिया की जिंदगी जैसी जिंदगी नहीं, वरना ये कितना बड़ा जुल्म होगा कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया में हमारे दरमियान रखने के बजाय ले जाके हमने दफन कर दिया। कितना बड़ा जुल्म होगा अगर वो जिंदगी, ये जिंदगी एक ही आप कहते हैं। मेरे भाइयों, बात बहुत दूर जाएगी, मैं बताना चाहता हूं कि सिर्फ इसलिए कि ये दरवाजा खोला जाए कि गैरुल्लाह से भी मांगा जा सकता है, गैरुल्लाह को भी पुकारा जा सकता है, उसके लिए इस मसले को उछाला जाता है कि शुहदा को अल्लाह ने जिंदा कहा। अल्लाह ने अंबिया के बारे में कहा वो अपनी कब्रों में जिंदा है, नमाज पढ़ रहे हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के मसले को भाई क्यों चाहते हैं? वो मसला अपने आप में मसला नहीं, ये गैरुल्लाह को जो पुकारा जाता है ना, उन मसाइल में इनको भी पुकारा जा सकता है, ये बताने के लिए कहते हैं। और दूसरा मसला, औलिया की करामतें खूब बयान की जाती, क्यों बयान की जाती? क्या औलिया का एहतराम बढ़ाने के लिए? नहीं, आप समझे इस मसले को, औलिया की करामतें सुना सुना कर दुनिया वालों को यह बिठाया जाता है कि औलिया भी सब कुछ करने पे कुदरत है। वो जो बात मैंने कही ना कि कुदरत जिसकी कुदरत में है वही आप उससे मांग सकते हैं, औलिया की करामतें सुनाकर यह गलत माना देने की कोशिश करते हैं कि औलिया सब कुछ करने पे कुदरत रखते हैं। और आपने सुना होगा, सुने आज तो हर आदमी के पास सामने पहुंची हुई है, लोग ये कहते हैं कि औलिया में से कुछ औलिया उस मकाम को पहुंच जाते हैं जहां उन्हें कायनात में तसर्रुफ करने का इख्तियार दे दिया जाता है, सुभान अल्लाह। और आप ये भी सुने, हमने कहा मौजूद रहना चाहिए, हाजिर या हाजिर के हुक्म में होना चाहिए, इसलिए कि वो जो समीअ है सबकी पुकार सुनता है, वो जो बसीर है कि सबको देखता है वो अल्लाह ताला है। असमी अल्लाह का नाम है और सुनने वाला अल्लाह ताला, बसीर अल्लाह का नाम है और अल्लाह ताला ही देखने वाला है। ऐसी समान कि अगर हम सब यहां बैठकर पुकारें, एक साथ पुकारें, ये नहीं सारी कायनात के लोग एक साथ खड़े होकर पुकारें, वो सबकी बैक वक्त सुनता है बगैर किसी खलल के। आज क्या ये सच नहीं है कि औलिया की करामत और अजमत के नाम पर यही समाअतें औलिया को दी जा रही है, हो रहा है कि नहीं हो रहा है? अल्लाह ताला बसीर है, सब कुछ देखता है, ये फासिले, ये दीवारें, रुकावटें, ये अंधेरे, उजाले, ये सब हमारे लिए माना रखते हैं, अल्लाह के लिए नहीं। और अगर किसी वली को, किसी बुजुर्ग को, किसी नबी को ऐसा देखने वाला मान ले तो यह अल्लाह ताला की बसारत गैरुल्लाह को देने वाली बात है कि नहीं? ये वही है। ये सब क्यों किया जा रहा है? सिर्फ इसलिए कि वो जो दुआ है, जो इबादत वाली है, जो सुआल और हाजतमंदी वाली दुआ है, उस दुआ को लाकर यहां उनके लिए गैरुल्लाह से जोड़ा जाए, ये असल में सारा मसला है। मेरे भाइयों, बात मैं समेट कर यहां आता हूं, ये कहता हूं कि दुआ इबादत है और इबादत सिर्फ अल्लाह की होनी चाहिए, तो वो पुकार जो दुआए इबादत है, वो पुकार जो दुआए मसला है, ये सिर्फ अल्लाह ताला के लिए खास होनी चाहिए। आखिरी दो मिनट और मुझे दे दिया, दो मिनट और दे दी। मेरे भाइयों, अगर ये दुआ अल्लाह ताला की इबादत है, और जैसे अल्लाह के नबी ने कहा दुआ हुवल इबादा, तो अल्लाह ताला को खूब पुकारा करो, अल्लाह ताला को खूब पुकारा करो। आपकी जिंदगी में जरूरतें हैं? कोई कहता है मेरी जिंदगी में किसी चीज की जरूरत नहीं है, आप में से कोई है?
मेरी जिंदगी में सब कुछ है, मुझे सब कुछ हासिल है और मुझे किसी खतरे का इम्कान नहीं, ऐसा भी कोई इंसान है? अगर है तो उसको भी अगर दुआए मसला नहीं, तुम्हारे पास हाजत नहीं है, अल्लाह की अजमत और किबरियाई का इजहार तुम्हारा वक्त में हुक्म दिया गया है, पुकारो खूब, पुकारो अल्लाह ताला को, मांगो अल्लाह ताला से। इसलिए कि कुरान हमें और आपको बताता है कि जरूरतमंद अल्लाह ने बनाया है। कैसे? अल्लाह ने कहा या अय्युहन्नास अंतुमुल फुकराउ इलल्लाह, ऐ लोगो तुम अल्लाह ताला के मोहताज, तुम मोहताज हो, फकीर हो, वल्लाहु हुवल गनीउल हमीद, बेनियाज तो अल्लाह ताला है जो काबिले तारीफ है, तुम सब मोहताज हो। दुनिया का बड़े से बड़ा बादशाह और हुक्मरान भी अल्लाह का मोहताज है और दुनिया का फकीर से फकीर भी अल्लाह का मोहताज है। तो पुकारो अल्लाह ताला, अल्लाह को पुकारो, आवाज दो, वकाल रब्बुकुम उदउनी अस्तजीब लकुम, तुम्हारे रब ने हुक्म दिया कि तुम पुकारो मुझे, मैं तुम्हारी पुकार को सुनूंगा। इन्नल्लज़ीना यस्तकबिरूना अन इबादती, जो मुझे पुकारना नहीं चाहते या नहीं पुकारते, तकब्बुर करते हैं, समझते हैं कि मुझे जरूरत नहीं, यस्तकबिरून, अल्लाह ने कहा सयदखुलूना जहन्नम दाखिरीन, जहन्नम में बड़े जलील और रुसवा होकर दाखिल किए जाओगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसीलिए फरमाया, तिर्मिज़ी की रिवायत है, अल्लाह के नबी ने फरमाया मन लम यसअलिल्लाह यग़ज़ब अलैह, अल्लाह ताला से अगर नहीं मांगोगे तो अल्लाह ताला गुस्सा होता है। सुभान, लिखा करते हैं अल्लाह और बंदों का यही फर्क है कि बंदों से मांगो तो नाराज होते हैं, रब का मामला है कि रब से ना मांगो तो रब नाराज होता है। इसलिए खूब पुकारा करो, अल्लाह ही को पुकारा करो, और जब ये आदत आ जाएगी अपने तमाम मामला में अल्लाह ही को पुकारने वाले हो जाओगे, गैर अल्लाह की तरफ तुम्हारी तवज्जो फिर कभी नहीं जाएगी। और अगर कोई इंसान ऐसा है जो समझता है कि मुझे अपनी हाजतों के लिए पुकारने की जरूरत नहीं, उसको भी और वो भी जिनको हाजतें हैं, दोनों को चाहिए कि सवाल और जरूरत, सवाल की जरूरत की हाजत की जो पुकार है उसके साथ अल्लाह की किबरियाई अजमत, उसकी बड़ाई और उसकी बुजुर्गी के इजहार के लिए भी अल्लाह को पुकारें। या हन्ना या मन्ना या हय्यू या कय्यूम या ذا الجلال والإكرام, अल्लाह ने फरमाया ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها, अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह ताला के बड़े पाकीज़ा नाम हैं, فادعوه بها, इन्हीं नामों के जरिए अल्लाह ताला को पुकारा करो। मेरे भाइयों पुकारा करो, पुकारा करो, अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाओ, अल्लाह के नामों को याद करो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहां तक फरमाया इन लिल्लाह 99 अस्मा मिअतन इल्ला वाहिदा मन अहसाहा दखल अल जन्नत, अल्लाह ताला के 99 नाम हैं, 100 कम 1 है, 1 कम 100 है, अल्लाह के नाम 100 से ज्यादा। लेकिन इस हदीस में अल्लाह के नबी ने जो बात कही वो ये कि अल्लाह के नामों में 101 कम 100 नाम यानी 99 नाम ऐसे हैं, मन अहसाहा दखल अल जन्नत, जो इन नामों को याद करेगा, उनके माने को समझेगा, उनको अपनी इबादतों में इस्तेमाल करेगा, उनके तकाजों को पूरा करेगा, दखल अल जन्नत, वो जन्नत में जाएगा। सुभान अल्लाह, पुकारो अल्लाह को, अल्लाह को पुकारो कि ये पुकार मेरी और आपकी दुनिया और आखिरत संवार देगी, मुझको और आपको दुनिया और आखिरत में कामयाबी और कामरानी से हमकिनार करेगी। हाजिर गिरामी, आज जो बात मुझे आप सामीन के सामने जिक्र करनी थी वो यही बात थी कि दुआ इबादत है, दुआ इबादत है, इसलिए इस इबादत को अल्लाह के साथ खास रखो और साथ में खूब खूब ये इबादत अल्लाह ताला के लिए अंजाम देने की कोशिश करो। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे, आप सभी हजरात को, तमाम ख्वातीन को, हम और आप में से तमाम को खुद समझकर अपने भाइयों को, अपने पड़ोसियों को, अपने मुसलमानों को, हत्ता कि इस मुल्क की जो गैर मुस्लिम है उनको भी अल्लाह ताला का सही तआरुफ करवाने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह से सही रिश्ता जोड़ने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह तबारक व तआला दीन की ये बातें समझने की तौफीक अता फरमाए, और जो बातें समझ में आती हैं इन बातों को अपनी जिंदगी में पूरी तरीके से अपनाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हाजिरी गिरामी, मैं अपनी गुफ्तगू के इख्तिताम पर यादगीर शहर के आपके वो तमाम जिम्मेदार हजरात जिन्होंने शेख अब्दुल कदीर उमरी हफिज़ुल्लाह और मुझको दोनों को मदऊ किया और आपके सामने इसका मौका दिया कि अल्लाह रसूल की कुछ बातें, कुरान सुन्नत की कुछ बातें रखें, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ उनके हक में और हम सब के हक में दुआ करता हूँ और अपने हक में भी कि अल्लाह ताला हम और आपको जिस तरह आज अल्लाह का दीन समझने के लिए मोहब्बत अपनाइयत के साथ बैठे हैं, ऐसे ही अल्लाह ताला जन्नत में इकट्ठा होकर अल्लाह तबारक व तआला की बात सुनने की हमको अल्लाह ताला सआदत नसीब फरमाए। आमीन व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।